तो हेलो गाइस, आज हम लोग जानेंगे 3 नंबर गियर फंस रहा है और 3 नंबर गियर लगाने के बाद खट खट से आवाज़ आ रहा है छोड़ने टाइप से। तो वो बनाने में कितना खर्च होता है चलिए हम लोग जानते हैं। तो इसमें एक पिनियन ये चेंज होगा 3 नंबर गियर का, और एक पिनियन ये चेंज होगा 3 नंबर गियर का। ये 2 पिनियन हो गया और उसके बाद ये सिलेक्टर ख़राब रहेगा तो सिलेक्टर भी चेंज होगा। ये देखिए सिलेक्टर बिल्कुल ख़राब हो चुका है, कितना देखिए यहाँ पे दाग हो चुका है। तो इसमें कितना खर्चा होता है चलिए हम बताते हैं। ये चारों चीज़ चेंज करने पे तो एक का पिनियन का दाम है, ये देख लीजिए 415 रुपया, और एक पिनियन का दाम है 570 रुपया। और ये सिलेक्टर आता है, ये जो सिलेक्टर है ये 2 पीस आता है, दोनों सेम रहता है, 290 है। तो ये 290 2 पैकेट रहेगा, 290 करके 2 गो। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं 3 नंबर गियर फंसने पे कितना खर्चा होता है। जैसे 3 नंबर गियर लगाइएगा तो खट खट छोड़ने टाइप से आवाज़ करता है। तो आई होप समझ चुके हैं।